और जितना बड़ा काम करेंगे उतना ज़्यादा पेन आपको लेना पड़ेगा। हमें ये मानता हूँ, बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ कि पढ़ाई करना बहुत मुश्किल काम है, इसमें दिक्कतें आएंगी, संघर्ष होगा। और रास्ता जितना खूबसूरत होता है ना, मंजिल उतना खराब होता है। रास्ते में जितना संघर्ष होना, मंजिल उतना खूबसूरत होता है। बहुत आसान रास्ते पे चल के अगर मंजिल मिलना होता तो सब लोग चल के पहुंच जाते ना। सक्सेस का रास्ता इतना आसान नहीं होता।